अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले दरूद शरीफ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबीय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। डियर फ्रेंड, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वाफियत से होंगे और मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बेशुमार खुशियाँ अता फरमाए। फ्रेंड, ये होंडा सिटी गाड़ी है 2023 मॉडल या 22 मॉडल। सर्विस में शिफ्टर जो है ना इसका मैनुअल है। तो गाड़ी में मसला ये है फ्रेंड्स, ऑनर की जो है ना मुझे कॉल आई है। वो कहते हैं कि गाड़ी जो है ना चलते चलते अगर हल्का से इसको जंप लगता है ना या ज़्यादा तगड़ा जंप लगता है तो गाड़ी जो है ना खुद ब खुद ऑफ हो जाती है। फिर इस साइड पे जो है ना हम हल्की सी जो है ना ऐसे थप्पड़ मारते हैं या कोई भी चीज़ मारते हैं तो हमारी गाड़ी जो है ना दोबारा स्टार्ट हो जाती है। तो अभी जो है ना गाड़ी की पहले सिचुएशन चेक करते हैं और चेक कर लेते हैं कि इस तरह का कोई मसला है या नहीं है। तो अभी जो है ना ये गाड़ी बंद नहीं हो रही है। तो मेरे ख़्याल में जब गाड़ी जो है ना 10 किलोमीटर 15 किलोमीटर चलती है, गर्म होती है हल्के से, तो इसके नीचे जो है ना कोई रिले वगैरह लगी है जिसकी वजह से वो ओवर हीट होती है और आउटपुट करंट निकालना जो है ना छोड़ जाती है। और ये जो न्यू मॉडल आए हैं ना अभी 22-23 मॉडल, तो इनमें जो है ना ये ज़्यादातर फॉल्ट आया है। तो आज जो है ना मैं इंशाल्लाह इसका एग्जैक्ट फॉल्ट वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। हालांकि न्यू गाड़ी है, इस तरह का फॉल्ट इसमें नहीं आना चाहिए था। तो अभी जो है ना सबसे पहले आप इसका ये वाला रबड़ हटाओगे और उसके बाद इसका ये वाला कवर हटाओगे और ये वाला कवर हटाने के बाद जो है इसका ये इधर 8 mm का बोल्ट होता है, ये सामने इसका बोल्ट हटाओगे और उसके बाद इसका ये जो कवर है ना ये बाहर आ जाएगा ईज़िली। आप इसका कवर जो है ना रिमूव कर सकते हो। तो बिल्कुल एहतियात से करें, नई गाड़ी का जो है ना काम बिल्कुल एहतियात के साथ करना पड़ता है। अभी जो है ना इसका शायद कि ये वाला कवर जो है ना पहले निकालना पड़े, फिर उसके बाद जो है ना ये वाला कवर आएगा। और पीछे इसका फ्यूज़ बॉक्स है, कवर वगैरह जो है ना हमने इसके रिमूव कर दिए, ये आप देख सकते हो। और अभी ये जो है ना मैंने गाड़ी को स्टार्ट किया है। अभी जो मैं आपको रिले बता रहा था ना, नीचे जो है ना इसकी वो रिले नहीं लगी हुई। ये सामने जो 2 गाड़ी हमने पहले क्लियर की हैं उनकी रिले लगी हुई थी। तो अभी जो है ना इसका एक और भी फॉल्ट है, शायद कि यूट्यूब पर जो है ना ये हमारी पहली वीडियो हो। तो अभी जो है ना मैं आपको बताता हूँ कि इसमें क्या फ़ॉल्ट है। सब्र कीजिएगा उस्ताद जी। अभी तो अभी ये देखें आप, मीटर में जो है ना ओके है। अभी जैसे उस्ताद जी मूव करेंगे, हाथ लगाएंगे तो गाड़ी जो है ना बंद हो जाए। हाँ सर, ये देखें गाड़ी जो है ना बंद हुई है, दोबारा ये बंद हो गई है गाड़ी। दोबारा जो है ना गाड़ी स्टार्ट हो गई, ये बंद हो गई है गाड़ी। अभी जो है ना उसे मुझे दोबारा सेल्फ लगाना पड़ेगा। ये गाड़ी, ये जो सामने वायर आप देख रहे हो ना, ये सामने वायर जिसकी जली हुई है, ये देख सकते हो। और इसका जो हमने कवर खोला है ना वो मैं आपको दिखाता हूँ। कवर पर नट दिखाएं, ये देखें नट जो है ना जला हुआ है और यहाँ पर इसकी प्लास्टिक भी जली हुई है, नट भी जला हुआ है। तो ये जो है ना इसका मेन इशू है। इसमें जो मेन वायर आती है ना, मेन वायर, वो मेन वायर को जो है ना ये तरतीब से नहीं लगाते, या उधर जो है ना ये जैसे वायर लगाई है ये वायर जली हुई है। तो इस वायर को जो है ना हम ओके करेंगे और मैं आपको दिखाऊंगा इंशाल्लाह गाड़ी जो है ना बिल्कुल ओके हो जाएगी। ये बोल्ट इसका जो मेन है ना, ये बोल्ट हमने खोल लिया है। इसका ये जो कबला है ये नहीं काम कर रहा। इसका ये लाग है, ये लाग दबाएंगे फिर इसको आराम आराम से निकाल देंगे। ठीक है, ये निकल गया है। अब ये देखें, ये जो इसका बोल्ट है ना, ये चल चल के ना सड़ के और फिर ये टूट गया है। इसको एक और बोल्ट लगाएंगे इंशाल्लाह। जो इसके BCM फ्यूज़ बक्से में जो मेन सप्लाई होती है ना, वो ये ख़राब हो, काबला जल के टूट गया है। इसको और लगाते हैं। ये इसका पैनल है मेन तार वाला, ये लगा रहे हैं। इसमें जो है ना बोल्ट टाइट होगा LK वाला, ये सामने आप इसकी जगह भी देख सकते हैं। तो अभी लगा रहे हैं इसमें, ये बोल्ट लगा रहे हैं LK ये वाला। 8 का बोल्ट 8 mm का बोल्ट है, जेन्युइन काम कर रहा है इसका। ये 10 का, ये 10 का है। इसके आगे जो है ना हल्की सी हवा चल के रख देंगे, काम जो है ना बिल्कुल ओके हो जाएगा। ये सब हमने कंप्लीट कर दिया है। इसमें ये जो है ना 10 का नट, इसके अंदर ना हमने LK का बोल्ट लगा दिया है 10 नंबर, 8 नंबर जेन्युइन काम कर दिया है। ठीक है, ये ओके हो गई अब गाड़ी, बिल्कुल ओके हो गई जेन्युइन तरीके से। अब ये ना माशाल्लाह गाड़ी ओके है, ये देखिए बिल्कुल ओके है। अब इसको सलफ लगा रहे हैं, ये गाड़ी स्टार्ट हो गई है।
अब इसमें ना कोई लूजन नहीं है। अब इसमें ना कोई लूजन नहीं है। मैं इसको फ्यूज़ बक्से को नीचे से हिला रहा हूँ। इधर करना बेटा लाइट नीचे थोड़ा सा। हाँ अब कोई लूजन नहीं है। लाइटें तो नहीं चिमक रही मीटर में? नहीं कुछ भी नहीं है, ओके है। ओके है गाड़ी? हाँ मीटर में चेक कर। अब ये गाड़ी का मालिक है जी। साहब गाड़ी माशाल्लाह ओके है। मशहूर मारूफ।